जला के जला कर भुजिया क्योंकि केक था ना, केक था इसीलिए। अरे ना, अरे ऊपर बस रखना बस ना बेटा, ऊपर से रखना रहेगा। अरे बोल दे हैप्पी बर्थडे बिट्टू बोला बिट्टू हैप्पी बर्थडे को ना। चल अभी तो आना, एक मिनट रुको। चलो चलो भाई भाई खाना चलो रो रहा है वो बेचारा, इस तरफ कर। अरे छोटे से निकालने दो। किसको खवाए? इसको खिलाइए। गाड़ी ले। चलो लेने खवा भी आता। खिला रही हूँ, इसको खिला दूँ। थोड़ा खाओ, भात खाओ। तो गंदा होगा तो पापा ने मम्मा खिला चलना नहीं खिला। मैं काट ले रही हूँ। खिला दो तो पापा खिलावे चल रहा है। अरे रुक ना भैया, डेडू नहीं छोटा बेटा खिलाओ। कम से कम 40 मुझे नहीं खिलाओगे? हाँ अंकल मत कहते मीठा कौन नहीं खाना। ज्यादा मीठा नहीं खाना है, कुछ बस खा लो। आप लोग चलो क्या खड़े आओ ना अभी। चलो